गुड मॉर्निंग एवरीवन। नमस्कार, जय जगन्नाथ। वेलकम टू आवर न्यू व्लॉग। आशा करुच्ची तो समस्त भलरे आ खुशी थे। आसतु फ्रेंड मैंने जल्दी जल्दी आम ब्रेकफास्ट करनवा। ब्रेकफास्ट आज अच्छी कौन? आज अच्छी देखु गुलुगुला आउ ब्रेड आउ क्षीर। तो फ्रेंड मैंने क्या ये सब खावा पसंद कमेंट करदे। आज ब्लॉग को एंजॉय करंतु। देखो मो बाबा कि जलखिया बाड़ी नौ बाबा को दे सारे। आउ ए राम बाबा टीवी देखु देखु दुष्टामी करके खाऊँ। मो बाबा से खाऊँ देखिपे आपण मैंने। तो फ्रेंड मैंने आज ब्लॉग को स्किप न करके लास्ट पर्यंत देखिए कहीं लास्ट को अच्छी किसी स्पेशल वीडियो लिपांकर आउ मोर प्लीज स्किप न करके आपण मैंने देखिए। आसतु आज ब्लॉग को एंजॉय करंतु। हेलो घर पळेली। हाँ नमस्कार, जय जगन्नाथ। वेलकम टू आवर न्यू ब्लॉग। फ्रेंड माने आपण मानक समस्त को गुड इवनिंग। आउ ए गुड इवनिंग रे आपण मान पई गोटे स्पेशल वीडियो अछि जो वीडियो रे पार्टिसिपेट करूछु आमे दुई जण। काहे कि ना आउ के नहांती तो आमे दुई जण पार्टिसिपेट करूछु। तापरे आसंदे फ्रेंड माने आज रो वीडियो होछि किए केमती अंडा खाइ पारुछि। आउ 2 मिनट टाइम भीतर किए केतेटा अंडा खाइ पारुछि। आसंदे फ्रेंड माने देखिबा आउ वीडियो को एंजॉय करंतु। आउ भलो लगे लाइक शेयर कमेंट करंतु। आउ जदि मो चैनल नुआ थे प्लीज मो चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु। तो फ्रेंड माने हमर तो तैयार हो सारानी कौन खाइबार अच्छी आपण माने देखि पारथिबे। तो एबे आसंतु वीडियो को शुरू करिबा। प्लेट जमा भी नहीं आ मो भाजन प्लेट रे दे अंडा अच्छी कामने फ्रेंड माने के हरिले भाजा हरिले हम किति गले हेले विनर हेले हमो दीपा आउ मुतो हारी गले कहीं बिना लंका थिला बेसी से प्लेट रे लंका जे खाएनी। तापरे कौन है ना कंट्रे कले लगबो सेति पाए के धीरे धीरे टिके खाइली। आउ एबे दीपा कम करले लिकाम पठो। नमस्कार फ्रेंड, जय जगन्नाथ। जेतोटी गेम भी होइची सबुथिरे फास्ट नॉन थर्ड हुए, सॉरी सेकंड नॉन थर्ड हुए। सबले भाउजे जीतंदी आ फास्ट विनर ही होंदी। एथरो खाइबार में एक्सपर्ट खाइकी तो ऑलरेडी जीती गली। मैं एते एक्साइटेड भाउजों से पूरा खाइबार से जीती गली। भाउजो सेकंड है
अंकिता भी नहीं अंकिता तार एलर्जी अच्छी तो से खाइले तो मन दुख आम भी गलु सी गला अंकिता तो खाइले भाव डाबिल पके तो फ्रेंड माने वीडियो जदि भल लागे थिबो लाइक कमेंट शेयर करिवे आ चैनल को सब्सक्राइब कर देबे पाखा बेल आइकन को क्लिक करिवे जाते हमर नवा वीडियो नोटिफिकेशन आपन माने पाखे शीघ्र पहुंच जेबो फ्रेंड माने मते निका बहुत सपोर्ट करछन थैंक यू सो मच हाय फ्रेंड काली मो पीस झो बाहर मो भाई आसी नापी मो भाउज को मत मो दादा झील नापी आसी मो कका मतलब मो मामू सॉरी मो पीस पुआ मो कका को टाइम देखिलु मो पीस पुआ भावे ना मो कका पुआ भावे फ्रेंड माने मु कहि आपण मानको जे आम मो पीस झील बाहर तो नना आसते नापी तो आम आम घर तो मो मामा और मु तो मुझे जापारि तो काली जी तो आज मो पीस झील बाहर देखो फ्रेंड मैंने बाय या भितर कोन अछि सरप्राइज भाड़ी अछि पर देखा हबा ये कौन देखाबे ये तो सासू घर देखाबे सासू घर बंधन पके हां एटा तो सासू घर देखाबे एटा बंधन करनी तो सासू घर देखाबे तो फ्रेंड माने आज वीडियो को एथन करू छी आसंता काली वीडियो देखावा सब पटना पर मैंने स्माइल करिया खुश रहन तो अच्छे नमस्कार जय जगन्नाथ बाय टेक केयर गुड नाइट स्वीट ड्रीम फिर बहुत माता सुनी चले हां तो वीडियो को कैसे देना वीडियो देखिए बाय बाय टेक केयर जय जगन्नाथ